दोस्तों आज बात करने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। यह एक ओटीसी मेडिसिन होती है। यह हर मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल होता है। डॉक्टर के विदाउट प्रिस्क्रिप्शन से ये दवा मिल जाता है। इसका कंपोजिशन होता है क्लोरोमेर्फी जो एक एंटी हिस्टामिन होता है, और एक होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोबोरोमाइड जो खांसी में काम आता है। ये दोनों मेडिसिन का कंपोजिशन होता है और इसका यूज होता है ड्राई कफ के लिए, जो गला से खांसी आती है, सूखा हुआ खांसी होता है, एलर्जिक सिम्टम, और ये रनिंग नोज वाली खांसी में भी काम करता है, और जो टोंसिल के वजह से खांसी आती है तो उसमें भी काम करता है। इसका डोज होता है 10 ml सुबह शाम या 10 ml 3 टाइम।